हाय नमस्कार एंड वेलकम टू करो यस लाइफ विद मी विशाल छिब्बर। सबसे पहला सवाल, थोड़ी बहुत बारिश हो रही है तो आप लोग घर में बैठ के क्या कर रहे हैं? वेल, थोड़ा बाहर निकलिए, बारिश की बूंदें अपने चेहरे पे महसूस करिए, लिव लाइफ। चाहे भागें या ना भागें, एक्सरसाइज करें या ना करें, वर्कआउट करें या ना करें, लेकिन दिल का एक वर्कआउट ज़रूरी है जो कि है बारिश को अपने मुंह पे महसूस करना। अब इसमें कितना पसीना, कितनी बारिश, एनीवेज जस्ट टेक केयर ऑफ सेल्फ, मूव आउट, से a yes to life। जी डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। एक छोटा सा बटन है नीचे सब्सक्राइब का और उसके साथ में एक छोटी सी घंटी है, दबा दीजिए। एंड आई एम श्योर द वीडियोज दैट आर देयर एंड द वंस दैट विल कम, यू विल डेफिनेटली लाइक देम। सो प्लीज़ बी काइंड इनफ टू थोड़ा सा मोटिवेट मी। टेक केयर, गॉड ब्लेस एंड जय हिंद।